गूगल प्ले स्टोर हर साल की तरह इस साल भी गूगल प्ले ने गूगल प्ले स्टोर पर सर्वश्रेष्ठ एंड्रॉयड्स एप और सर्वश्रेष्ठ गेमिंग एप की सूची जारी की है हर साल के अंत में गूगल सर्वश्रेष्ठ एंड्रॉय ऐप और मोबाइल गेम की अपनी वार्षिक रैंकिंग जारी करता है जी हाँ दोस्तों गूगल ने गूगल प्ले 2023 पर इस साल के सबसे सर्वश्रेष्ठ ऐप की सूची जारी की है और आपको बता दें कि इस सूची में गूगल प्ले स्टोर पर कौन सी ऐप और गेम सबसे अच्छी है इसकी जानकारी दी गई है गूगल का कहना है कि इस साल का ऐप ऑफ द ईयर का खिताब लेवल सुपर माइंड को दिया गया है वही योर को यूजर के पसंदीदा एप्स के रूप में चुना गया जहां पर मोनोपोलिगो ने गेम ऑफ द ईयर का खिताब जीता प्लास्ट ने इस श्रेणी में यूजर चॉइस अवार्ड जीता बैटल स्टार फोर बी फोर डी एम आर को सर्वश्रेष्ठ मेड इन इंडिया गेम चुना गया जहाँ पर बेस्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस श्रेणी में स्टिमुलर एल एस स्पीकिंग कोच और स्विफ्ट चैट जीनियस को चुना गया स्टिमुलर एक ऐसी मंच है जो लोगों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंग्रेजी भाषा की परीक्षा देने में मदद करता है और स्विप चैट एक चैट बोर्ड आधारित शिक्षण मंच है गेम्स की बात करें तो कॉल ऑफ ड्रैगन रोड ऑफ बेलर एम्पायर और एंड सभी भारत के मल्टी प्लेयर गेम की सूची में शामिल है जब सर्वश्रेष्ठ इंडियन गेम की बात आती है तो ब्लॉक हेड्स ट्वेल्व प्लाजा गेम्स कुरुक्षेत्र एसेंशन और वेम्पायर्स सर्वाइवर्स शामिल है बेस्ट ऑनगोइंग गेम्स की लिस्ट में बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया ई ए स्पोर्ट एफ सी मोबाइल सोकर है पिक अप एंड प्ले लिस्ट में कैम्प फायर कैट कैफे माई डॉम मोनोपोली गो शामिल है बैटल स्टार को बेस्ट मेड इन इंडिया गेम का अवार्ड दिया गया है कंपनी ने बड़ी स्क्रीन के लिए भी कई एप्स को अवार्ड दिया है इस लिस्ट में कैनवा एवरेंड और कॉन्सेप्ट को शामिल किया गया है ये टेबलेट्स के लिए बेस्ट एप्स है दोस्तों इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारे हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन अब तक पहुंच सके और आप हमें लाइक करें क्योंकि आपके एक लाइक मोटिवेट करता है कि हम आपके लिए इसी तरह का वीडियो बनाते रहे और जाते जाते आप मुझे कमेंट्स करके बताएं कि आपको वीडियो कैसे लगा और आप किस तरह का वीडियो देखना पसंद करते हैं मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ आपसे मिलता हूँ तब तक के लिए नमस्कार 坚信。